अस्सलाम वालेकुम। कुकिंग फैमिली में आप लोगों को वेलकम करती हूँ और उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बना रहे हैं होल मलाई चिकन। इसके लिए हमें साबुत चिकन चाहिए और इस पे कट लगाए हुए आप देख सकते हैं। मसालों में मुझे नमक चाहिए 1 चम्मच, सुरख मिर्च पाउडर चाहिए 1.25 चम्मच, चाय का चम्मच, और ये है अदरक लहसुन का पेस्ट, ये भी 1 चम्मच है। 1/2 कप मुझे दही चाहिए, 1 चाय का चम्मच ज़ीरा और 1 ही चाय का चम्मच धनिया चाहिए। और ये मैंने रोस्ट करके रखे हैं। इसको आप गरम पैन में, फ्राइंग पैन में थोड़ी देर के लिए रोस्ट कर लें और इसको फिर हम इसको ग्राइंड करेंगे। इसको ग्राइंड करके शामिल करेंगे। साथ में ये है सफ़ेद सिरका और इसमें हम डालेंगे क्रीम का 1/2 कप हम इसमें शामिल करेंगे। तो शुरू करते हैं हम। ये देखें, अब मैंने चिकन को सारा मसाला अच्छी तरह से लगा लिया है और अब मैं इसको तकरीबन 1 से 1.5 घंटे के लिए फ्रिज में रख दूँगी मैरिनेशन के लिए, ताकि इसके अंदर मसाला अच्छी तरह से जज़्ब हो जाए। जी, तो ये चिकन हमारी मैरिनेट हो चुकी है। अब हम इस पे क्रीम लगा रहे हैं।